ये राजकुमारी भेस बदलकर अमीरों के घर चोरी करती है और उन पैसों को गरीबों के घर में बांट देती है। लेकिन एक रात जब वो चोरी करके पैसे गरीबों के घर में डाल रही थी, तभी उसका पैर फिसलता है और वो किसी की बालकनी में आ गिरती है, जिससे वो बेहोश हो जाती है। और जब उसकी आंख खुलती है तो पता लगता है अब सुबह हो चुकी है और चोरनी को महल के सिपाही खोज रहे हैं। लेकिन जब वो जाने लगती है तब बदकिस्मती से वो पानी फेंकने आई एक औरत से टकरा जाती है और नीचे एक गाड़ी पर गिरती है। महल के सिपाही उसे देखते ही तीरों से हमला करते हैं, जिससे राजकुमारी उस आदमी को बचाती है और इसी में उसका जादुई आईना उसके गाड़ी में गिर जाता है। राजकुमारी वहां से बचकर तो निकल जाती है, लेकिन वो इस बात से अनजान होती है कि उसकी माँ का दिया हुआ तोहफा उस गाड़ी में गिर गया था, जिसकी गाड़ी मीलों दूर चली जाती है। जहाँ रात के वक्त उस आईने को एक लड़का देखता है, वो आईना अपने आप ही खुल जाता है और लड़के से पूछता है, तुम क्या देखना चाहोगे? जिसमें से वो अपनी होने वाली बीवी के बारे में बात करता है, जिससे आईना उसे उसी राजकुमारी की तस्वीर दिखाता है जिस राजकुमारी का ये जादुई आईना था। नेक्स्ट पार्ट देखना है तो लाइक करें, हम समझ जाएंगे।